अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक नया सा वीडियो। जूनियर असिस्टेंट Jkbose की जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो किस तरह होगा। जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि टाइपिंग टेस्ट टाइपिंग मास्टर पे ही होता है, वहाँ पे भी एक किस्म का टाइपिंग स्पीड वो मेजर करता है हमारी। तो इसी तरह मैं पहले एक टाइपिंग टेस्ट आप लोगों के करके दिखाता हूँ कि इस तरह टाइपिंग टेस्ट होती है। सेम यही होता है, थोड़ी सी इसमें चेंजेस होती है। वो होती है कि नंबर्स इसमें ऐड किए होते हैं। पहले करके देखते हैं कि क्या होगा। ये चीज़ भाई ज़रूरी है कि वो है नर्वस नहीं होना है। अगर टाइपिंग हॉल में हम जहाँ पे हमारा एग्ज़ाम होगा नर्वस हुए तो हमारी खेल ख़त्म। ट्राई करते हैं टाइम बचाने के लिए, वरना मैं 20-25 मिनट तक, आधे घंटे 1 घंटे तक कंटिन्यू कर सकते। देखो मेरी एक्यूरेसी 95 और 43 मेरी नेट स्पीड है और 45 मेरी ग्रास स्पीड है, लेकिन वहाँ पर नेट स्पीड हमारी चेक होती है और 43 है और एक्यूरेसी मेरी 95। तो बहुत अच्छी बात है। मैंने टाइपिंग कम वक्त में सीखी है, सिर्फ 2 मंथ्स लगे मुझे इतनी टाइपिंग बनाने के लिए। और 30 वर्ड्स पर मिनट जो Jkbose ने रखी है वो इजी है। आप दोस्तों 30 डेज़ में कर सकते हैं, सिर्फ 1-2 घंटे रोज़ाना जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी स्पीड आसानी से बढ़ जाएगी। और मेरे पास बहुत सारे इंफॉर्मेशन है और मेरे पास स्किल्स है कि किस तरह टाइपिंग बढ़ जाएगी। आपके साथ इंशाल्लाह आगे वीडियोज़ में शेयर करता रहूँगा। आपसे गुजारिश है लाइक और सब्सक्राइब करो चैनल को और इस इन्फॉर्मेशन को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, अपने प्यारों के साथ, ताकि कोई भी जो हमारे भाई है, बहनें हैं, जो भी एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपरेशन करते होंगे और इस साइड से उनका ध्यान नहीं है, तो मेहरबानी करके उनके साथ ये वीडियो शेयर करें। और आगे जो वीडियो मैं शेयर करूंगा आपके साथ वो बहुत ही फ़ायदेमंद होगी आप लोगों के साथ। मैं आपके साथ हर तरह की वीडियोस, हर तरह की ट्रिक्स जो भी मेरे पास है, हर तरह की इन्फॉर्मेशन जो भी मेरे पास है, हर तरह की मटेरियल्स जो भी मेरे पास है, आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। आपसे गुजारिश है चैनल को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो ख़ास बात मेरे लिए यही है कि आपके साथ हर वो चीज़ शेयर करना चाहता हूँ जो मेरे पास है, जो मेरे पास आएगा, अच्छी बातें और आपके साथ शेयर करता रहूँगा। टाइपिंग ये बहुत आसान है भाइयों। अगर लैपटॉप नहीं है, अगर कंप्यूटर आपके पास नहीं है, किसी दोस्त के पास है, उसके घर जाओ, घंटा 2-2 घंटा करो। अगर वो भी नहीं है तो एक सीधा सा कीबोर्ड लाओ, सिंपल सा 200 का 150 का, उसी पे करता रहो। विदाउट लैपटॉप विदाउट कंप्यूटर पे भी आप सीख सकते हैं। अगर आपके पास कंप्यूटर लाने के लिए पैसे नहीं है तो एक मतलब छिड़ी सी कीबोर्ड पर तो आप इजीली कर सकते हैं टाइपिंग और सीख सकते हैं इंशाल्लाह। आपसे गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।